हेलो गाइज, आज की वीडियो आपके लेकर आए हैं नोटिफिकेशन की रिंगटोन चेंज कैसे करें। सो गाइज वीडियो स्टार्ट करने से पहले वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सो गाइज वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइज सबसे पहले आपको फोन की सेटिंग ओपन कर लेनी है। फोन की सेटिंग ओपन करने के बाद आपको नोटिफिकेशन का ऑप्शन आ रहा है, इसे ओपन कर लेना है। इसे ओपन करने के बाद आपको ऐप सेटिंग्स का ऑप्शन आ रहा है, इसे ओपन कर लेना है। इसे ओपन करने के बाद आप देखते हैं यहाँ पे आपको जोन से ऐप की नोटिफिकेशन चेंज करनी है, आप उस नोटिफिकेशन की चेंज कर सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे यूट्यूब ले लिया, यूट्यूब पे लेने के बाद आप देखते हैं यहाँ पे इस पे क्लिक करा। इस पे क्लिक करने के बाद आपको नीचे आना है, साउंड का ऑप्शन आ रहा है, साउंड ओपन कर लेना है। साउंड ओपन करने के बाद आप देखते हैं यहाँ पे जोन सी भी आपको रिंगटोन सेट करनी है अपने नोटिफिकेशन पे, आप सेट कर सकते हैं। तो अगर जोन से आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन सेट करनी है, आप यहाँ पे तो यहाँ पे आप नोटिफिकेशन सेट कर सकते हैं। तो सेट करके यहाँ पे ओके कर दीजिए। तो गाइस अब आपकी नोटिफिकेशन रिंगटोन सेट हो चुकी है। सो गाइस वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।